तो मेरे हाथ में दोस्तों ये मछली देख रहे हो, अभी जिंदा ही है, देख रहे हो जिंदा ही है। ठीक है, अभी ये मछली देख लो, अभी हमने और भैया इन्होंने पकड़ी है। अब क्या कर रहे हैं हम इसमें, खूब सारी मछली पकड़ी है उन्होंने, ये देखो काफ़ी सारी मछली है इधर। और गांव में कुछ ये मछली छोटे छोटे तालाबों में मिलेंगी आपको। असल में ये ना दिल्ली में 700-800 रुपये किलो होती है, इसको सोर बोलते हैं, कोई कुछ बोलते हैं, तो ये वो मछलियाँ हैं। ठीक है, वो काफ़ी बड़ी बड़ी भी हैं, देखो ये रही अभी जिंदा है, देख रहे हो। और काफ़ी सारी मछलियाँ हैं, इसको पानी में डाल देते हैं, थोड़ा सा पानी में डाल दिया भाई उसमें। पूरे तालाब में बहुत सारी मछलियाँ हैं इस टाइम, मछली पकड़ रहे हैं देखो।